नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश। आज मैं आपको एयर कंडीशन में मल्टी कैपेसिटर कैसे यूज़ किया जाता है उसके बारे में बताता हूँ। दोस्तों, अभी तक आपने मेरी वायरिंग में देखा मोटर का कैपेसिटर अलग होता था और कंप्रेसर का कैपेसिटर अलग होता था। और अगर अब आप देखेंगे तो मैं आपको एक सिंगल कैपेसिटर में अपना फैन मोटर और कंप्रेसर किस तरीके से चलता है वो बताता हूँ। ये जो कैपेसिटर होता है इसको मल्टी कैपेसिटर बोलते हैं। इसमें 3 पॉइंट होता है, सी, फैन और HERM, है ना। अब देखिए क्या होता है, पुराने उसमें अगर अपन देखें तो यहाँ पे देखिए मोटर का कैपेसिटर अलग दिया है 4 MFD का और कंप्रेसर का अलग दिया हुआ 36 MDF का। ठीक है, और ये वाली वायरिंग आपको मालूम है किस तरीके से की जाती है। अब मैं आपको मल्टी के बारे में बताता हूँ, मल्टी कैपेसिटर के बारे में। देखिए मल्टी कैपेसिटर कैसे दिखता है ये मैं आपको बताता हूँ। मल्टी कैपेसिटर कुछ इस प्रकार से दिखता है। इसमें इस तरीके से पॉइंट होता है, एक कॉमन होता है, एक HERM होता है, हार्म बोलते हैं, और एक फैन के लिए दिया होता है। ठीक है, ये यहाँ से फैन का पॉइंट जाता है। इस तरीके से 3 पॉइंट्स होते हैं इसमें। तो हमने अब क्या है, जैसे मोटर है, मोटर में हम कैपेसिटर अलग से नहीं लगाते, जैसे यहाँ पे अलग से लगाए ऐसा अलग से नहीं लगता है। ये सेम कैपेसिटर पे ही हमारा कंप्रेसर और फैन मोटर दोनों चलता है ना। चलिए इसकी वायरिंग सीखते हैं। यहाँ तक कि पीसीबी बोर्ड की वायरिंग आपने पुराने वीडियो में सीख लिया है कि किस तरीके से किया जाता है। तो देखिए 4 नंबर से सीपी जब आता है तो इस सीपी को हम सीधे लाके कॉमन में कनेक्ट करते हैं, सी पॉइंट पे, मल्टी कैपेसिटर के सी पॉइंट पे कनेक्ट करते हैं। सी पॉइंट से ही लूप बना के आर में दे देते हैं, रन में दे देते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे रन में दे दिया। और यहाँ स्टार्ट पॉइंट में से, स्टार्ट वाला जो टर्मिनल का स्टार्ट पॉइंट है वहां से हमने HERM में दे दिया। ठीक है, तो ये हमारा कंप्रेसर का वायरिंग कंप्लीट हो गया है ना। अब बचता है हमारा फैन में। फैन में भी हमको कैपेसिटर की जरूरत है। तो फैन कैपेसिटर में हम क्या करते हैं, यहाँ से एक पॉइंट सीधे लाके कॉमन में दे देते हैं फैन का, है ना। फैन की एक लाइन कॉमन में दे दिया। ठीक है, कॉमन में। और दूसरा जो पॉइंट होता है फैन का, उसको हमने यहाँ पे जो फैन वाला जो ऑप्शन दिया रहता है कैपेसिटर उस पर कनेक्ट कर देते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे फैन का दिया हुआ, इसमें कनेक्ट कर देते हैं। तो फैन का एक पॉइंट हमने कॉमन में कनेक्ट कर दिया और एक को फैन में कनेक्ट कर दिया। ठीक है, तो हमारा फैन का भी कैपेसिटर का काम कंप्लीट हो गया। फैन का कैपेसिटर हमारा 5, 6, 4, 3 ऐसे MFD का होता है ना। तो दोस्तों जैसे हमारा कैपेसिटर, जैसे मेरे को यहाँ पे जो कैपेसिटर यूज किया है मैंने वायरिंग डायग्राम में, तो 36 MDF का और 4 MDF का यूज किया। तो कैपेसिटर पे लिखा होता है 36/4 MDF, ऐसा लिखा होता है। तो बस इतना ही करना होता है हमारा मल्टी कैपेसिटर की। मल्टी कैपेसिटर का जो फंक्शन होता है सिर्फ इतना ही होता है ना। तो दोस्तों इस तरीके से हम इस पूरे कंप्रेसर को और मोटर को सिंगल कैपेसिटर से कनेक्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, मेरे वीडियो को देखते रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और लोगों तक पहुंचाइए और अपना प्यार मेरे साथ बनाए रखें। थैंक यू फ्रेंड्स।